Assalamu alaikum students. I hope you all are fine and in good health. Welcome back to your today's English class. In the previous class, as you all know, that we started with our textbook Marigold for class 5, right? Now, in this, we started with the first unit, and we know that in every unit you have one poem and one prose. What is the meaning of prose? It means a story. Okay, so the first poem, that is your ice cream man, we have already completed. PDF also was forwarded on the group, right? So we completed with the poem of unit 1. Now we will be starting with the chapter, that's the story, a wonderful story. The title is Wonderful Waste. Now, tell me one thing. A question arises in minds, that can waste ever be wonderful? Have you ever heard of waste being wonderful? Yes. You might have participated in the competitions like Best Out of Waste. Have you heard of this competition? What do you do in that? We make a useful thing out of waste, isn't it? Whether it's our plastic bottles or anything that we tend to throw in the dustbin, in the garbage, but when we decide to make best out of it, we make something useful, isn't it? So here also this chapter says wonderful waste. And let us see, what is the waste we are talking about over here and how did they use that waste and made it wonderful? Okay, so all of you, open page number 10 of your Marigold textbook. As I am also sitting with the textbook, you are also supposed to sit with the textbook. Okay, and when I read the line, you are also supposed to read it along with me. Okay, so that you also know reading, you are also aware of what is going on in the class. Okay, so let us start with the chapter. Wonderful waste. Waste can be quite useful. Find out for yourself from the story. So from this story, we will learn one thing, that how your waste is going to be useful. Once, the Maharaja of Travancore ordered a grand dinner in his palace. In the afternoon, before the dinner, the Maharaja entered the kitchen to survey the dishes that had been prepared for the feast. It's a simple story. Once upon a time, there was a Maharaja. Maharaja, we call it a king, right? So once upon a time, long ago, there was a king who lived in Travancore. So Travancore is a name of a place. So what's the name of the place? Yes, Travancore. Okay? And he ordered a grand dinner. Grand. What is the meaning of grand? Meaning of grand is huge, big. A very big dinner in his palace. In his palace. So if it's a grand dinner, what does that mean? It means that obviously there might be guests coming at his palace. Yes? So there was a big dinner, and what he did? In the afternoon before the dinner, the Maharaja entered the kitchen to survey the dishes that had been prepared for the feast. So meaning of survey is find out. Meaning of survey is find out. Now, if it was a very big dinner, obviously there must be many dishes being prepared. Hai na? Agar ek dinner, achha, humare ghar pe agar mehman aate hai, to bahut saari dishes banti hai na? At least three or four. Meethe mein kuch hota hai, main course mein kuch hota hai, starter mein kuch hota hai, right? So at least 3 or 4 dishes hum banate hai, isn't it? And uski preparations kab se shuru ho jati hai? Agar raat ko khane pe aa rahe hain, to shaam se, dupahar se thodi thodi cheeze taiyar karke hum rakh dete hain, right? So same way, agar uske palace mein itna bada dinner, no, it's a very huge dinner, feast organized hua hai, iska matlab kya hua? बहुत सारी डिशेस बनेंगी,
राइट. सो द महाराजा, इसका मतलब द किंग, ही वेंट टू द किचन इन द आफ्टरनून टू सर्वे. सर्वे मीन्स फाइंड आउट, इसका मतलब वो दोपहर में वो सब देखने गया किचन में कि तैयारी कैसी चल रही है. यस, टू सी द डिशेज दैट हैड बीन प्रिपेयर्ड फॉर द फीस्ट. फीस्ट मीन्स दावत. वॉट इज द मीनिंग ऑफ फीस्ट? दावत. ओके, सो वो सारी डिशेज देखने गया कि हाँ सब प्रिपेयर हो गई है, कैसे प्रिपेयर हुई है, वो सब देखने के लिए वो किचन में गया इन द आफ्टरनून. मूव टू द नेक्स्ट पैराग्राफ. What are you going to do with those vegetable scraps? He asked the cook. Now, अब आपने घर में देखा होगा कि जब आपकी मम्मी vegetables या कुछ भी बनाते हैं, when they make dishes, they peel off the vegetables. For example, suppose potatoes. वो peel off करते हैं तो उसकी skin होती है, right? So same way, many things when we make things, when we make a dish, there may be, you know, many scraps. Scrap means waste. What is the meaning of scrap? Waste. तो vegetable के wastes होते हैं ना, बहुत सारे इकट्ठा हो जाते हैं, right? So same way, अगर इतनी सारी dishes बनी है तो there might be wastes, you know, stored of vegetables. So वो store, वो waste, vegetable के waste को देख के महाराजा ने क्या बोला कि he asked, what are you going to do with this scrap? आप ये वेजिटेबल के वेस्ट से क्या करने वाले हो? अच्छा, आप मुझे बताओ, आपकी मम्मी अगर वेजिटेबल के वेस्ट ऐसे साइड पे रखते हैं तो क्या करते हैं उससे? ऑब्वियसली वी थ्रो इन द गार्बेज, है ना, डस्टबिन में ही फेंकते हैं ना. लेकिन अब महाराजा पूछ रहा है, व्हाट आर यू गोइंग टू डू विद दिस वेजिटेबल स्क्रैप? ही आस्क्ड द कुक, शेफ, पॉइंटिंग टू द बास्केट ऑफ स्क्रैप्स नियर द कुक. द कुक रिप्लाइड, They are waste. We will throw them away. So obviously, उसने भी वही जवाब दिया तो सब देते हैं. ये वेजिटेबल के स्क्रैप है जो बास्केट में इकट्ठा हुआ है और हम इसे फेंक देने वाले. वी आर गोइंग टू थ्रो दिस वेजिटेबल स्क्रैप, दिस बास्केट. यू कैन नॉट वेस्ट ऑल दीज बिट्स एंड पीसेस ऑफ वेजिटेबल्स. अच्छा, कभी कभी ऐसा होता है ना कि हम वेजिटेबल्स काटते हैं तो इतने छोटे छोटे पीसेस रह जाते हैं, उसको हम डस्टबिन में डाल देते हैं, राइट. द सेम वे यहाँ पर भी महाराजा ने क्या बोला, एज ही हर्ड दैट कुक इज गोइंग टू थ्रो अवे द वेस्ट, ही सेड दीज बिट्स. बिट्स का मतलब होता है स्मॉल पीसेस. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ बिट्स? स्मॉल पीसेस. ओके, सो ही सेड यू कैन नॉट वेस्ट, इट मीन्स ये सारे छोटे छोटे पीसेस वेजिटेबल्स के आप फेंक नहीं सकते. यू कैन नॉट वेस्ट ऑल ऑफ इट, फाइंड अ वे टू यूज देम. द महाराजा कमांडेड स्टर्नली. द मीनिंग ऑफ स्टर्नली इज स्ट्रिक्टली. एंड वॉकड अवे. अब महाराजा का ऑर्डर था, कमांडेड स्ट्रिक्टली, दैट वॉट वॉज हिज कमांड? फाइंड अवे टू यूज देम. महाराजा ने कैसे कहा? Find a way to use them. अब उसने strictly ये order दिया है, इसका मतलब अब सबको follow करना पड़ेगा ना, सबको follow करना पड़ेगा. अब cook वो waste से क्या करेगा? महाराजा तो बोल के चले गए कि आपको ये waste से कुछ करो, इसको फेंकना नहीं है. ये order था महाराजा का. Okay? Now let us move to the third paragraph. Now let me tell you one thing. We finished two paragraphs. Did you understand clearly? I hope you understood. So, let me tell you in short what is there in these three paragraphs. So, we started that there was a Maharaja of Travancore and he had a grand dinner at his palace. So, in the afternoon, the Maharaja went to check all the dishes. Okay? So, when he went in the kitchen, he saw that there was one vegetable scrap basket. So, he asked the cook, What are you going to do with this vegetable scraps? So the cook said, we are going to throw them away. Right? As everybody says it. But then Maharaja said, you are not going to waste these pieces of vegetables. You have to find a way to use them. So now the cook, let us see what does he do with this vegetable scraps. अच्छा, अब मुझे एक बात बताओ, अगर प्लास्टिक है, पेपर है, बुक है, ऐसी कोई चीज़ है, अगर वो वेस्ट हो जाती है तो हम उससे कुछ ना कुछ तो बना ही सकते हैं. लेकिन वेजिटेबल से अगर, या क्या हम कर सकते हैं? आप
अपने घर में पूछ रहा अपनी मम्मी से कि अगर वेजिटेबल्स के ऐसे बिट्स या पीसेस आप रह जाते हो तो आप उसे क्या कर सकते हो. ओके सो लेट अस सी ये कुक भी क्या करता है वेजिटेबल स्क्रैप्स से. इट इज़ डिफिकल्ट ना, ये तो खाने का वेस्ट है, वेजिटेबल के पीसेस है, बिट्स है, इससे तो हम क्या करेंगे, कोई चीज़ इससे तो कैसे बन सकती है. द कुक वॉज इन अ फिक्स एंड केप्ट स्टेयरिंग एट द वेजिटेबल स्क्रैप्स फॉर सम टाइम. इन अ फिक्स मीन्स ही वॉज इन अ डिफिकल्ट सिचुएशन. ओके बिकॉज ही कैनॉट इग्नोर द ऑर्डर्स ऑफ, ही कैनॉट इग्नोर द ऑर्डर्स ऑफ द महाराजा, राइट. Kept staring at the vegetable scraps for some time. So he was thinking, he was looking at the vegetable scrap. कि अब मैं क्या करूँ, अब मैं क्या करूँ इससे. So for some time he was thinking. Suddenly क्या हुआ? Come to the next page. Suddenly an idea flashed across his mind. Flashed across his mind means came in his mind. An idea came in his mind. Now, what was that idea that came in his mind? He took all the vegetable bits, washed them, and cleaned them well. अब उसने सारे vegetable का जो scrap पड़ा हुआ था ना, उसको लिया. He, you know, washed all of the bits properly, cleaned them properly. Okay. Then he cut them into long strips. अच्छा. अब वो जो भी सारे पीसेस पड़े थे ना वेजिटेबल के, उसने क्या किया, उसको लंबे लंबे स्ट्रिप्स में काटा. स्ट्रिप्स पता है ना, ऐसे ऐसे लंबे लंबे स्ट्रिप्स होते हैं, राइट. सो ही हैड कट देम इनटू लॉन्ग स्ट्रिप्स. धोने के बाद ही पुट देम इन अ ह्यूज पॉट एंड प्लेस्ड इट ऑन द फायर टू कुक. अब पॉट पता है ना जिसमें खाना बनाते हैं, मटका, राइट. सो उसने वो मटके में वो सारे पीसेस डाले और उसने कहाँ पे रखा वो मटके को, फायर पे रखा. अच्छा, अब पहले के ज़माने में तो वो अपने घर में कैसे गैस है वैसे तो नहीं होते थे ना, अब वहाँ पहले तो वो फायर पे ही बनाते थे, राइट. वो तो वहाँ पर उसने रखा. नेक्स्ट ही ग्राउंड सम फ्रेश कोकोनट, ग्रीन चिलीज एंड गार्लिक टुगेदर. अच्छा, अब कोकोनट पता है ना, सूखा कोकोनट होता है, है ना, नारियल जिसको बोलते हैं ना, वो नारियल लिया उसने. ही टुक सम ग्रीन चिलीज, राइट, एंड देन ही टुक सम गार्लिक. गार्लिक का मतलब होता है लहसुन. ओके सो ही टुक दीज थ्री इंग्रेडिएंट्स. कौन से थ्री इंग्रेडिएंट्स? कोकोनट, ग्रीन चिलीज एंड गार्लिक. उसने सबसे पहले क्या किया था, ही क्लीन्ड द वेजिटेबल्स, ही हैड पुट इन अ पॉट एंड प्लेस्ड इट ऑन द फायर. नेक्स्ट ग्राउंड. ग्राउंड मीन्स क्रश. वॉट इज द मीनिंग ऑफ ग्राउंड? क्रश. क्रश मीन्स वो हम ऐसे करके उसको पेस्ट जैसा बना देते हैं ना, वी मेक इनटू अ फाइन पेस्ट. सो उसने ये तीन चीजों का पेस्ट बनाया. ही एडेड दिस पेस्ट एंड सम सॉल्ट टू द कुकिंग वेजिटेबल्स. अच्छा, अब वो वेजिटेबल्स जो कुक हो रहे थे ना, उसमें उसने ही एडेड दिस पेस्ट एंड ही एडेड सम सॉल्ट इन द कुकिंग वेजिटेबल्स. अ टेम्प्टिंग स्मेल स्टार्टेड कमिंग फ्रॉम द पॉट. अब जब उसे ये कोकोनट, ग्रीन चिलीज और गार्लिक, अब वी नो दीज आर द बेसिक थिंग्स दैट ऐड टेस्ट्स इन द फूड, राइट. सो ये चीज़ उसने जब जैसे ही डाली ना, एक बहुत अच्छी खुशबू पॉट में से आने लगी. टेम्प्टिंग मीन्स माउथ वाटरिंग. टेम्प्टिंग स्मेल मीन्स माउथ वाटरिंग. कभी कभी अच्छा, आपके घर पे भी अगर सपोज फॉर एग्जाम्पल बिरयानी बनी है, ठीक है, चिकन बिरयानी बनी है, तो जैसे ही वो चिकन बिरयानी की स्मेल आती है, मुँह में पानी आ जाता है ना, कि हाँ ऐसा लगता है कब खा ले चिकन को, बिरयानी को, है ना. सो सेम वे अटेम्प्टिंग स्मेल स्टार्टेड कमिंग फ्रॉम द पॉट. नाउ ही व्हिप्ड सम कर्ड एंड एडेड इट टू द करी. अब थोड़ी देर के लिए उसने वो पकने दिया, उसके बाद उसने क्या किया, कर्ड. कर्ड मीन्स दही. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कर्ड? दही. सो वी कॉल इट इन इंग्लिश कर्ड. व्हाट डू यू कॉल इट इन इंग्लिश? कर्ड और योगर्ट, हम उसको योगर्ट भी बोलते हैं, ठीक है. तो थोड़ा सा कर्ड लिया. अब हमें आपने दही को देखा है कैसा होता है, इट इज़ नॉट लाइक मिल्क ना, वो लिक्विड में पूरा नहीं होता है, वो थोड़ा जमा हुआ होता है ना दही. सो अब आप अपनी मम्मी से भी पूछना, अगर आप दही को व्हेन नो वी आर एडिंग इट इनटू अ फूड और कुकिंग फूड, तो
तो व्हाट दे डू, दे विप इट, नो विप का मतलब वो ऐसे गोल गोल घुमाते हैं ना, राइट, सो ताकि वो क्या हो जाए, थोड़ा लिक्विड जैसा हो जाए, है ना, तो वो ईजिली मिक्स हो जाता है खाने में, ठीक है. सो अच्छा, अब आप एक अच्छी सी वो भी सीख रहे हो ना, यू आर लर्निंग अ डिश ऑल्सो ना, है ना. आप मम्मी को ये डिश भी बता सकते हो कि आज हमने इंग्लिश सब्जेक्ट में ये डिश पढ़ी है, ठीक है. सो ही ऑल्सो ना, वो वेजिटेबल्स को खो रहे थे, ही विप्ड सम कर्ड एंड ही एडेड दैट इन द करी. He also poured a few spoonful of coconut oil and decorated the dish with curry leaves. Okay. Now what happened? What did he do? After, you know, the curry was, you know, made finally, at the end, he added spoonful of coconut oil. Upar se usne coconut oil dala. And how did he decorate the dish? With curry leaves. Acha, curry leaves, curry patte bolte hain na hum. ना जब आप आपके घर घर में भी when you know your mom's might be making curry and when she adds that curry leaves into the oil, वो बहुत ही अच्छी स्मेल देता है ना. द सेम वे दिस करी लीव्स, ही डेकोरेटेड द डिश विद दैट करी लीव्स. लो एंड बिहोल्ड, द न्यू डिश वॉज रेडी. नाउ लो एंड बिहोल्ड, दैट इज एन एक्सप्रेशन ऑफ नो हैप्पीनेस, एक्सप्रेशन ऑफ happiness. He said, finally, the new dish was ready. Okay, now he made this dish from the scrap, from this vegetable waste. अच्छा, आप सोच सकते थे कि ये vegetable waste से वो एक ऐसी dish बना सकता है? नहीं ना, लेकिन उसने एक ऐसी dish बनाई, है ना? The cook served this new dish to the guests that evening. अच्छा, अब वो डिश बनाई है, the new dish was ready, okay? And अब वो सारे मेहमान आ गए रात को डिनर पे, अब वो डिश उसे किसको दी? He served that dish to the guests. Everyone was eager to know the name of the new dish. Now everyone was eager. Eager का मतलब with patience. You know, they were not having patience कि वो नई डिश क्या है, what was the name of the new dish. अब ऐसी चीज़ तो पहली बार बनी थी ना. अच्छा, ऐसी चीज़ मतलब सपोज बिरयानी तो हम रोज़ ही खाते हैं, तो मेहमान को पता है बिरयानी कैसी होती है, लेकिन क्या मेहमान को पता था कि ये मतलब ये चीज़ वेस्ट से बनी हुई है, और इसे तो ये पहली बार बनाई ना ये कुक ने, तो ये कुक ने कैसे बनाई, पहली बार ही बनाई ना ये. अच्छा, कुक ने आप ये पहले सीखा हुआ था कि मुझे अगर कभी महाराजा ने बोला कि वेस्ट से मुझे खाना बनाना है तो मैं ऐसे बनाऊंगा? नहीं, ये तो इसको सडनली एक न्यू आइडिया आया था ना, है ना. तो अब ये एक गेस्ट ने एक नई डिश चखी थी. इवन आपके घर में भी अगर कोई गेस्ट आते हैं और पहली बार कोई चीज़ खाता है तो वो पूछते तो ना, ये क्या है, ये कैसे बनाया है, है ना. आप कभी ऑब्जर्व करना, कभी गेस्ट आएंगे ना और कभी कुछ नई डिश बनाई होगी, व्हेन योर मॉम और मेक्स न्यू डिश एंड व्हेन दे ईट इट, दे विल आस्क व्हाट इज दिस, हाउ डिड यू मेक दिस, राइट. द सेम वे नाउ गेस्ट्स वेर ईगर टू नो दैट दे वेर यू नो व्हाट इज द नेम ऑफ दिस न्यू डिश, ये क्या है, ये कैसी डिश है. द कुक थॉट एंड थॉट, अब ये तो पहली बार डिश बनाई थी, इसका मतलब क्या कुक को पता होगा इसका नाम क्या है? नहीं ना, तब कुक को सोचना पड़ेगा, ये डिश मैंने बना तो ली है लेकिन ये डिश का नाम क्या है, ये डिश का नाम क्या है. सो कुक सोच रहा था, ही थॉट एंड थॉट एंड थॉट, देन अ नेम केम टू हिज माइंड, ही नेम्ड इट अवियल. हाउ यू प्रोनाउंस दैट, अवियल, हाउ डू यू कॉल दिस, अवियल. सो व्हाट वाज द नेम दैट ही केप्ट फॉर द डिश, इट वाज अवियल. What do you call it? Avial, okay? Avial became famous all over Kerala and is now one of the dishes in traditional Kerala feast. Acha. Hame pata hai ki jo avial hai, now many of you might have heard the name of avial, right? More of the South Indians. Ye to unke ek dish hi hai avial ki. We have learned today how this dish came up. ना ये डिश पहली बार कैसे बनी, ये उसकी स्टोरी है, ठीक है. सो ये अवियल जो उसने ऐसे वेस्ट
वेजिटेबल स्क्रैप से उसने बनाई थी. नाउ इट इज अ फेमस डिश ऑफ केरला. केरला इज इन साउथ इंडिया ना, राइट? एंड इट इज वन ऑफ द डिशेज ऑफ ट्रेडिशनल फीस्ट ऑफ केरला. ट्रेडिशनल फीस्ट ऑफ केरला, अच्छा इसका मतलब देखो हमारे गुजरात के ट्रेडिशनल डिश में ढोकला होगा ना, जैसे गुजरात में ढोकला फेमस है, जैसे केरला में अहवियर भी फेमस है, ठीक है. एंड इमेजिन इट ऑल केम फ्रॉम अ बास्केट ऑफ वेस्ट. अच्छा अब ये कैसे डिश आई है, हाउ डिड दिस डिश केम अप? इट केम अप फ्रॉम द वेजिटेबल वेस्ट. अच्छा हम बिरयानी कैसे बनाते हैं, बहुत अच्छे चावल चाहिए, चिकन चाहिए, सब नया नया चाहिए ना. ये जो ट्रेडिशनल डिश है अहवियर, वो किससे बनी है? वेजिटेबल स्क्रैप से बनी है. क्या किसी को पता होगा कि अहवियर इतनी फेमस डिश हो गई है साउथ इंडिया में, ये एक वेजिटेबल वेस्ट से बनी हुई है? नहीं, किसी को नहीं पता होगा, राइट? सो यस, टुडे वी कंप्लीटेड द चैप्टर वंडरफुल वेस्ट. वी कंप्लीटेड द चैप्टर वंडरफुल वेस्ट, ओके. एंड वी लर्न इन दिस चैप्टर हाउ अ वेस्ट बिकेम यूजफुल. एंड ये तो हमने सोचा ही नहीं होगा ना कि कभी कोई वेजिटेबल के वेस्ट से एक नई डिश बना रहा है, राइट? सो लेट मी टेल यू अगेन इन शॉर्ट, ओके. अगेन इन शॉर्ट आई एम टेलिंग यू हाउ दिस डिश केम अप, ओके. सो वॉट इज द समरी ऑफ दिस चैप्टर नाउ? देर वॉज अ महाराजा, इट मीन्स देर वॉज अ किंग ऑफ ट्रावणकोर, ओके. ही ऑर्डर्ड अ ग्रैंड डिनर. ग्रैंड डिनर इज ही ऑर्डर्ड अ ग्रैंड फीस्ट एट हिज पैलेस, ओके. नाउ दिस महाराजा ही एंटर्ड इन द किचन इन द आफ्टरनून टू सी, टू चेक वेदर द डिशेज वर मेड प्रॉपरली और नॉट. सो ओवर देयर देर वॉज अ कुक, ओके. एंड ही सॉ दैट देर वॉज वन वेजिटेबल स्क्रैप, सी ए बास्केट, ओके. ही सॉ द बास्केट, ही पॉइंटेड आउट एट दिस बास्केट एंड ही आस्क्ड दैट what are you going to do this with this vegetable scrap? So the cook replied that I am going to throw away with the vegetable scrap. Now the king commanded that you cannot throw away, you cannot throw away, you have to make something out of this vegetable scrap. Then afterwards the cook was thinking and thinking and thinking, and what an idea, he got an idea that okay fine, let me cook something with this vegetable scrap. So now what is the procedure of making? Let me tell you step by step. First, he washed all the vegetables and cleaned them well. Next, he cut them into long strips, right? Okay, and then he put all of it into the pot and he kept that pot on the fire. After that, after some time, he crushed some coconut, green chilies and garlic together. He made one paste, okay. He added that paste in the pot and he added some salt. A very tempting smell started coming. After that, after some time, he whipped some curd and he added in the curry in the pot, okay. And at last he added a spoonful of coconut oil and he garnished means decorate, okay. So he garnished it with curry leaves, right? And at last when he served this dish to the guests loved it so much and they wanted to know the name of this new dish, okay. So at last, what was the name of the dish that he kept? It was ahvial. What was the name of the dish? Ahvial, right? And now this ahvial is very famous in Kerala, okay. And it was now nobody, many of them might not be knowing that this famous dish ahvial came from a basket of waste, okay. So this was the entire story of wonderful waste, okay. Now see over here, you have new phrases. New phrases means your glossary. What do we call this? New glossary. We have come across these words in this chapter, isn't it? In a fix, हमने पढ़ा था ना, इसका मतलब क्या है? A situation hard to escape from. A situation hard to escape from. Flash across the mind, suddenly think of. Lo and behold, what a surprise!
traditional feast, hearty meal for many guests served on special occasions. Okay, it means on special occasion a special dish is made na, so that is called your traditional feast. So these are your glossary words. Reading is fun. Now these are your question answers. These are your question answers and fill in the blanks. Okay, let us see. Abhi humne chapter padha na, so now you should be able to answer these questions also. What were the preparations in the palace for? अच्छा, किसकी प्रिपरेशन हो रही थी पैलेस में? यस, द प्रिपरेशन फॉर द ग्रैंड डिनर वॉज देयर इन द पैलेस. व्हाई डिड महाराजा गो इन टू द किचन इन द आफ्टरनून? अच्छा, क्यों गए थे किचन में महाराजा? द महाराजा वेंट इन द किचन टू सर्वे द डिशेज दैट आर बीन प्रिपेयर्ड फॉर द डिनर. है ना, यही आंसर है ना? यस. व्हाट हैड द कुक प्लान्ड टू डू विद द वेजिटेबल स्क्रैप्स? अच्छा, वेजिटेबल स्क्रैप से कुक ने क्या प्लान किया था? डिड ही प्लान इन द बिगिनिंग बिफोर द किंग सेड? नो, द कुक प्लान्ड टू थ्रो अवे द वेजिटेबल स्क्रैप. लेकिन किंग के बोलने के बाद उसने डिश बनाई थी, है ना? ओके. फोर्थ वन. अच्छा, अब हमें पता है अवियल कैसे बना है ना, तो यहाँ पे बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स है. यू हैव टू सर्कल द वन विच वर यूज्ड इन मेकिंग अवियल. ओके, नाउ हियर देयर आर थ्री ब्लैंक्स विच यू हैव टू टेल वेदर दे आर ट्रू और फॉल्स. The king had ordered a dinner in the palace. Yes, true. No one had heard or tasted avial before. Yes, true. Kisi ne pehle avial suna tha ya taste kiya tha? Nahi, it was almost a new dish that was prepared. The cook had planned to make another dish using the vegetable scrap. False. The cook had planned to throw away. Okay, wo to baad mein achanak se usne dish banayi thi king ke kehne ke baad. Okay, so what was the plan of the cook? The plan was to throw them away. So ye hai फॉल्स हुआ. ठीक है, सो हियर वी कंप्लीटेड विद द प्रोज ऑफ यूनिट वन, दैट इज वंडरफुल वेस्ट. अब आपका होमवर्क ये है कि आपको चैप्टर रीड करना है. ओके, अब मैंने पढ़ाया है, आपने मेरे साथ साथ रीड किया होगा ना, सुना होगा ना मुझे रीड करते हुए, है ना? आपको अब पूरा चैप्टर रीड करना है. ठीक है, आपको अंडरस्टैंड करना है. आपको अब इस पर कोई डाउट है सो यू कैन आस्क इन द कमेंट सेक्शन. ओके, नाउ क्वेश्चन आंसर्स विल बी फॉरवर्ड इन द PDF. लेकिन आइसक्रीम मैन की एक आधी PDF बाकी है. ओके, सम ऑफ द हाफ ऑफ द पार्ट ऑफ आइसक्रीम मैन इज लेफ्ट. ओके, वो आपको ये वीडियो के साथ ग्रुप में मिलेगा. ओके, सो वो आइसक्रीम मैन पहले कंप्लीट कर देना, उसके बाद हम वंडरफुल वेस्ट कर आप उसके बाद वंडरफुल वेस्ट करना. ठीक है, सो इसकी PDF भी नेक्स्ट क्लास में आपको मिल जाएगी. Okay, so till then, all of you complete the work which is given to you for Ice Cream Man. Understand this chapter. Okay, this is your work till today. Okay, see you soon with the next chapter, the next topic in English.